तो गाइज ये चेक करो, पहाड़ से बारिश आ रहा है। हमारे पहाड़ों में गाइज ऐसे तरीके से बारिश आती है। देखो गाइज पहाड़ से पहले सफेद सफेद दिखता है गाइज। देखो ये चारों तरफ होता है गाइज, वो काला होता है, याद है मतलब गाइज सफेद सफेद आता है गाइज, तब आती बारिश। ये चेक करो गाइज पहाड़, गाइज हवा भी चलनी शुरू हो चुकी है। यहाँ पहाड़ पार से आता है गाइज, देखो बारिश चेक करो। ये चेक करो गाइस, इधर पार से आता है और इधर ऊपर से आता है गाइस बारिश। गाइस थोड़ी यहाँ पे सफेद सफेद होने लग गया है गाइस। चेक करो गाइस ये पार ऐसे करके आता है गाइस हमारे पहाड़ में बारिश। ये चेक करो ये